बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद अरहम नवीद और अरहम से ह्यूरिस्टिक टॉक्स चैनल में आपको वेलकम करता हूं। तो फिर आज की वीडियो का टॉपिक एक क्वेश्चन की बेस पर है, जो कि ये है कि ऑस्ट्रेलियन पैरेट का जो सबसे छोटा बच्चा होता है वो क्यों मर जाता है। ज़्यादातर यही देखा गया है और ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो आज इसी क्वेश्चन को लेकर चलेंगे, अपना टॉपिक स्टार्ट करते हैं। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें। सब्सक्राइब कीजिए और हम आपको लिए चलेंगे आपकी फेवरेट वीडियो की तरफ। तो व्यूअर्स, अपना टॉपिक स्टार्ट करने से पहले आपसे मेरा ये क्वेश्चन है कि क्या आज आपने सूरह इखलास और दुरूद इब्राहिम पढ़ा? अगर नहीं पढ़ा तो काइंडली पढ़ लीजिएगा। तो टॉपिक हमारा ये है कि ऑस्ट्रेलियन पैरेट का सबसे छोटा बच्चा क्यों मर जाता है। तो याद रखिएगा कि जब ब्रीड होती है तो वो एक दिन अंडे नहीं दिए जाते। ऐसा हरगिज़ नहीं होता कि फीमेल पैरेट एक ही दिन अंडे दे दे। ये क्लच एक वीक में कंप्लीट होता है। ऐसा होता है कि एक अंडा आज दिया, एक कल दिया या 2 दिन बाद दिया। तो इस सिनेरियो से फीमेल पैरेट गुजरती है, जो कि हफ्ता लग जाता है। अब होता क्या है, डेफिनेटली जो आज अंडा दिया गया है 26 जनवरी को, उसको 21 दिन पहले हो जाएंगे, और जो लास्ट अंडा 30 जनवरी को दिया गया है उसको 21 दिन लेट होंगे। डेफिनेटली जितने दिन का गैप है उतने दिन का बच्चा छोटा होगा। तो होता क्या है कि जो पहले दिन का अंडा होता है वो बच्चा बड़ा होता है, दूसरे दिन का अंडा उसका बच्चा जो होता है वो थोड़ा छोटा होता है, और तीसरे दिन का उससे छोटा, और जो लास्ट बेबी होता है वो सबसे छोटा होता है और वो सबसे नीचे दब जाता है। अब जो बड़े बच्चे होते हैं वो दाना भी जल्दी खा लेते हैं, उनकी चोंच बड़ी होती है, गर्दन बड़ी हो गई होती है, जिसामत बड़ी होती है, तो वो पैरेट से दाना जल्दी ले लेते हैं। तो जो बच्चा होता है वहाँ तक दाना बाज़ औक़ात नहीं पहुँचता या कम खुराक पहुँचती है। पहली चीज़ के भूख की वजह से वो बच्चा मर जाता है। दूसरी चीज़ ये दिखने को मिलती है कि बड़े बच्चे जब जो है वो अंदर घूमते हैं या दाने के लिए आगे आगे होते हैं, तो उस दौरान बच्चा उनके पाँव के नीचे आ जाता है। छोटा सा होता है तो उस दौरान भी ज़ख्मी होकर मर जाता है। तो तीसरी वजह ये भी चीज़ आ जाती है कि फीमेल पैरेट जो है वो प्रॉपर जो है वो फीड उसे दे ही नहीं पाती, क्योंकि बच्चा उनके नीचे छुप जाता है। तो इन सिनेरियोज़ की बिना पर सबसे छोटा बच्चा आम तौर पर मर जाता है। लेकिन ये देखा भी जाता है, लेकिन बहुत कम भी ये सुनने को मिलता है। उसकी वजह यह है कि कुछ फीमेल पैरेट्स इतनी अच्छी होती हैं कि वो 6 के 6 बेबीज़ भी पालती हैं, तो कुछ ऐसी होते हैं जिनसे 3 में से 2 पलते हैं, एक मर जाता है। तो ये डिफरेंट जो है वो सिनेरियोज़ होते हैं, डिफरेंट जो है वो लक भी आ जाती हैं इसमें, और वैरायटीज़ ऑफ फीमेल भी आ जाती हैं, क्वालिटी भी आ जाती है इनमें बर्ड की। तो यही आंसर है आपके क्वेश्चन का। मैं उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको ज़रूर बेनिफिट देगी। थैंक यू सो मच। दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।